देखो गाइस, मैंगो शेक में हमें क्या दिखा? एक कुत्ता बेच रहा है मैंगो शेक कुत्ता बेच रहा है। कानपुर में हड़ताल 525। ये व्हाट्सअप गाइस, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सभी लोग? इस वक्त सुबह के 4:30 बजे और अपनी ट्रैक बिल्कुल तैयार है घूमने जाने के लिए, सुबह सुबह की राइड के लिए। तो अभी फिलहाल डोर पे लॉक है, तो ऊपर जाके मैंने चाबी लेके आया था मम्मी से। चलिए फिर गाइस, चलिए मेन गेट की चाबी तो गेट खोलते हैं, फिलहाल बाहर का नज़ारा देखते हैं। तो गाइस, अब हमने ग्लव्स शूज सब पूरे रेडी हो चुके हैं सेफ्टी गियर के साथ। तो अपनी बाइक को निकालते हैं इससे बाहर और फिर चलते हैं घूमने के लिए। गाइस, साइकिल लेके तो निकलेंगे, अभी नीरज के पास चलते हैं। ये बाहर भी नहीं है और आप लोग के लिए सरप्राइज रखेंगे, थोड़ा सा निकालते रखिए, वेट कीजिए। सीटी वाले घर बाहर आई। अच्छा ठीक है, गाइस नीरज के पापा निकल रहे हैं यहाँ से, अभी उजाले में जाके दिखाते हैं आपको। कानपुर में ये इलेक्ट्रिक वाली है। हाँ देख, ऊपर तार देख और अंदर जनरेटर लगे हैं सारे। अभी ऐसे जा रही है, फिर ये वापस इस वाली सेक्शन में आएगी। आजा आगे, वहाँ उसमें बैठ जाते हैं। हाँ साइकिल ले चल, कुछ नहीं तो। बस ये पीली पट्टी से अंदर रखनी होती गाड़ियाँ। यहाँ पे अभी देखना, इसी लाइन पे बैक आके वहाँ पे लगेगी वो। हाँ आगे हैं इसका घूमने का, अभी इसी में बैक आएगी, देखना इलेक्ट्रिक वाली वो। पकड़ जाए, नाच जाएंगे। हट, वो डीजल है, जो स्टार्ट हो रहा है इंजन। इलेक्ट्रिक की आवाज़ अलग होती है। गाइस, जिस वक्त हम लोग आ चुके हैं रेलवे स्टेशन पे, ये देख सकते हैं आप। और हाँ, आपको हमने एक नई चीज़ दिखानी है। ये देखिए गाइस, नीरज की नई साइकिल आ चुकी है। तो नीरज भाई, कितने की पड़ी आपको ऑन रोड? 11.5 देख सकते हैं गाइस। इसमें सिंगल सॉकर के साथ नीरज भाई को मिली है, शिमानो का गियर सिस्टम मिला। और देख यार, एक बार कलर देख यार गाड़ी का, कितना प्यारा आ रहा है। टायर इसमें बहुत ही, कितने साइज़ है, 26x2.40 का साइज़ लगाया है टायर का। काफ़ी ऊंची गाड़ी है और ये फोल्ड नहीं हो सकती लेकिन। और थोड़ा सीट नीरज को ज़्यादा नीचे नहीं है, बाकी तो ठीक है नीरज के हिसाब से। मतलब 11.5 की। अच्छा, पुरानी वाली का क्या हुआ? वो मेरे पे रखी है अभी। रखी है, चल सही है, कोई ना। लेकिन गाइस, इसमें ना एक बात बताऊँ, अगर यहाँ पे ऑरेंज कलर का तिलक होता भाई, कसम से हिंदू वाली फीलिंग आ जाती, पूरा मजा आ जाता। लगा दूंगा, आगे लगा तो रखा मैंने डोरी। वो तो अलग है, वो तो हनुमान नाम का तो लगा है। यहाँ पे भी होता है ना तिलक टाइप का। लाल होता है रिफ्लेक्टिव। नहीं, ट्रैक चेंज होगा पहले, फिर खट्टे वहाँ चुकेगा, फिर पता है साइकिल लेकर वहीं से निकल लेंगे। आगे लेगा अंदर से। हाय, मैं कितनी बार ले गया हूँ पैदल पर, धक्का मार के। पैदल जाएंगे ऐसे थोड़ी ना, साइकिल लेके इधर से फिर झाड़ियाँ लग जाएंगी ना। चल ठीक है, नीरज भाई कूद जाए यहाँ पे ट्रैक पे, ट्रेन जैसी आएगी। ठीक है, कूद गया। रहने से मरेंगे, खाली वो आ जाएगा ना स्टेशन मास्टर, फिर गाली देगा। बड़ी देर लगा दी इसमें। इसमें नहीं होता करंट, अर्थिंग होती खाली इनमें, वो देख ले। इनको तो छूने भी डर है, करंट लग गया। 11,000 वोल्ट होंगे यार। हाँ तो वही तो कह रहा हूँ। आ गई अरे बैक में आ रही हो, देख लाइट जल गई उसकी, बैक वाली। आजा नीरज, ऐसा कर इंजन के पास जाके तेरी फोटो खींचता हूँ आज। अबे जो बंद है आ रही, आजा देख ले, तेरी कसम से गर्दन आ रही है। गर्दन आ रही है। पहले मैं सोचता था डीजल वाले इतना वेस्ट क्यों करते हैं डीजल, अब बाद में पता लगा। अभी बनी होगी इलेक्ट्रिक तो अभी आई हैं 2018 के आसपास में ही तो आई है। नहीं इलेक्ट्रिक वाली, बारिश हो गई, हल्का छीटा पड़ रहा है, साइलेंट चलते हैं। चल फिर, भरोसा नहीं है, मारेगा उसको देखते तो पक्का। ये लड़की मुझे औरत हो जाए। देख इलेक्ट्रिक है, देख कितने शांति से आ रही है, कोई हल्ला नहीं।
है मार दिया हॉर्न। मैं नहीं कहा और मारेगा यहाँ पे देख। तो लंबे लंबे मारेगा ट्रैक के लिए। हाँ। कहेगा वीडियो बना रहे मेरे तो मैं फेमस हो जाऊंगा। हाय हाय कान फोड़ दिया अंकल ने तो। कानपुर में हड़ताल 525। देख सारे अंदर वो लगे यार इसमें जनरेटर। बाय बाय। चटनगर बाजार की है। हाँ रात की आई होगी ना। जो ट्रेनें रात को आती हैं वो यहाँ लग जाती हैं, फिर डब्बे वहाँ लग जाते हैं। फिर जो ट्रेनें रनिंग वाली होती हैं वो यहाँ लग जाते हैं, डब्बे उधर लगते हैं। देख 1 2 3 तीन ट्रेनें लगी रनिंग पे। 3 ट्रेनें यार। एक तो ये रेडी हो गई, फिर एक उसके बगल में लगी उधर, फिर एक इसका इंजन स्टार्ट है कोने में। और पता है यहाँ से जाओगे ना सीधे, ये रेलवे ट्रैक दिख रहा है ना, इसके उधर से सीधे वहाँ निकलेगा तू ओमकार वाले का। हाँ समझ गया मैं वो रख। हाँ चले अब घर को। तो गाइस इस वक्त यहाँ से निकल रहे हैं फटाफट। एक बार मौसम देखो यार, ऊपर इतना बढ़िया मौसम हो रहा है ना सुबह सुबह, ऐसा लग रहा है थोड़ी देर में बारिश आ जाएगी यार। आ गई बारिश आ गई, इसलिए हम फटाफट यहाँ से निकल रहे हैं। वैसे सुबह सुबह रेलवे स्टेशन आ गए यहाँ। और देखो यार गाइस ये भी, अबे ये भी इलेक्ट्रिक है नीरज, ये भी इलेक्ट्रिक है। देख इसके ऊपर तारे वो लगी हैं। ये कहाँ का है? 200। हेलो जी, सुबह सुबह घूमने निकले थे, बारिश हो गई। अबे इस साइड ज़्यादा हो रही है, ऊपर की तरफ नहीं हो रही होगी। हाँ इधर गलत आ गए अभी। बादल तो जा ही रहे होंगे। हाँ तेरा भीगने वाला सामान तो नहीं ना कुछ? सही है सही है। आय हाय हाय मन कर रहा है बारिश में अभी धड़धड़ाते हुए ले जाऊँ, फ़ोन को डालूँ बैग में। ये लो मैं यहाँ पूरा फंस गई। एक बार व्यू देखो यार, सुबह सुबह मतलब ऐसा व्यू कहाँ मिलेगा। मस्त घूमने निकले थे और बारिश ने यार सारा मूड ख़राब कर दिया। सारा बैग वैग भीग गया, फ़ोन वोन सब भीग गए हैं। यहाँ शेड में रुके पड़े हैं। अब देखते हैं कितनी देर तक रुकती है बारिश, वरना फिर लास्ट ऑप्शन वही है कि बारिश में भीगते हुए जाएं। और नीरज भाई तो पूरा भीग गए हैं। कौन सा? अबे बैक गियर क्यों मार रहा है, फ्रंट में चलना। तेरी आ जाएगी थोड़ी थोड़ी, देखता हूँ रुक, मौसम पे डिपेंड करेगा। आय हाय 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 गाइस एक बार मौसम देखो यार, सुबह सुबह आवाज़ सुनो यार कीड़ों की। एक बार देखो चाहता है तेरी स्प्लेंडर भगा के ले जा रहा है, हायाबुसा भगा के ले जा रहा है। अभी इनकेस अगर ब्रेक पड़ा और रोड हो रही चिकनी, हो जाएगी फिर चिकनी। वहाँ से घूम फिर गए और यहाँ बारिश बंद हो गई। वाह चलें फिर अब हनुमान धाम। टाइम तेरा 6:30 हो गए। चलो फिर रामनगर को काटते हैं हम। आजा चल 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 चल। काशीपुर रामनगर। यार अब देखो यार सुबह सुबह का नज़ारे, आए हाय कातिल नज़ारे हो रहे हैं। इधर तो बिल्कुल ही काला हो रहा है यार, इधर गोरा हो रहा है, ये बीच में है। चल क्या रहा है मौसम का यार आज। तो ये देखो गाइस नीरज की ये रही नई साइकिल। उस वक्त तो अच्छे से दिखा नहीं पाए, अब देखो भाई ऑरेंज कलर में और ब्लू कलर में कितनी सेक्सी लग रही है यार देखने में। और पता है इसका टायर का साइज़ देखो यार, इसका टायर देखो और मेरा टायर देखो, ज़मीन आसमान का फ़र्क है। अबे क्या दबा के देख रहा है तू, क्या लगा दबाने में? तेरे सही हो रहे हैं तो भी डालना पड़ेगा। वो मैं वो डालता हूँ ना बेबी जॉनसन ऑयल। हाँ सही हो रहे तेरे देख। हाँ सही है वो, मेरे नहीं है देख मेरे। अरे
थोड़ा बेबी जॉनसन ऑयल डालेगा ना, सही हो जाएगा यहाँ पे सॉकर में। फिर तो ख़त्म, पानी घुस जाएगा अंदर। ना ऑयल। अच्छा ऑयल ना, मट्टी डालना, स्प्रिंग में घुस जाएगा फिर वो। अगर इसमें घुस गया ना फिर वो बेकार हो जाते सॉकर। बाकी मुझे और जो हुआ, इसका हैंडल थोड़ा सही नहीं लगा यार गाड़ी का। जैसे हमारा क्या है ना, देखो हमारा एकदम पूरा नीचे से ऊपर तक पूरा लॉक सिस्टम है। परसों कल क्या हुआ, नीरज का साइकिल थोड़ी सी लग गई, अब बेचारे का हैंडल इधर चला गया, टायर कहीं और चला गया, हैंडल इधर चला गया। ये चीज़ मुझे साइकिल में ये अच्छी नहीं लगी। लेकिन बाकी साइकिल में कोई कमी नहीं है, बाकी साइकिल एकदम सही है। एक मुझे ये चीज़ सही नहीं लगी, ये चीज़ चेंज हो सकती है बाद में ना, चेंज हो जाएगी। पैसा आ रहे तो अरे बहुत पैसा नीरज, पैसा देगा गाइस यूट्यूब से। और पता है देखो इसके उसमें एक चीज़ पता है, देखो इसके उसमें डिस्क तो ऑलरेडी है, लेकिन इसके लिए पावर ब्रेक के लिए भी यहाँ पे ऑप्शन है। इन केस कभी नीरज के ब्रेक खराब होते तो पावर ब्रेक के गुटके आराम से लग जाएंगे इस साइकिल में। और वैसे पीछे इसमें भी सब देख सकते हैं शिमानो का आइटम लगा, और प्लस इसमें सेफ्टी गियर सिस्टम दे रहा, मतलब गियर बॉक्स के लिए सेफ्टी के लिए गार्ड दे रखा है। ये चीज़ साइकिल वाले ने बहुत अच्छी करी। और ये देख सकते हो आप, ये इससे अच्छा तो 10 रुपये की फ्रूटी की बोतलें आ जाती नीरज। और एक लॉक दे रखा है, लेकिन पता है ये लॉक मेरी चाबी से भी खुल जाता है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि इस टाइप के लॉक ना ले जा सकते हैं हमारी। हाँ, इस टाइप के जो लॉक्स होते हैं ना, इनको अवॉइड करें। जो नंबर वाले होते हैं उनको लिया कीजिए, क्योंकि इनकी चाबी जो होती है वो सेम रहती है। या फिर आते गोल वाली चाबी आती है, उससे लिया करो। ये तेरा आई लव माई बाइक भीग गया रे, अभी थोड़ा रगड़ूंगा ना पूरा जाएगा। और इसके शिमानो के गियर सिस्टम सही लगा मुझे, थोड़ा टाइट है चल रहा है अभी ये, क्योंकि नई गाड़ी है। बाकी तो सही है इसका सिस्टम, बाकी ब्रेकिंग सही है। नीरज भाई ने अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कराई है। लेकिन पता है एक चीज़ और बताता हूँ, इसकी जो सीट दिख रही है ना, आप सोच रहे होगे कि इसकी सीट जो होगी यहाँ से यहाँ तक होगी। बुराई कर रहा है। मैं सब कर रहा हूँ भाई। देखो मुझे लगा ना इसकी सीट यहाँ से यहाँ होगी, लेकिन जब कल नीरज ने मेरे सामने खोल के दिखाई तो इसकी सीट इतनी है बस। मतलब अगर कोई ऊंचा बंदा इसमें बैठेगा ना, उसके लिए स्पेशल सीट लगानी पड़ेगी। मैं नीरज को सजेस्ट करूंगा कि मेरी वन आप देख सकते हैं हमें। हाँ, अब मेरी कर ले अब मेरी वाली गाइस मैं आपको दिखाता हूँ, इसकी सीट देखिए, साइकिल से बड़ी ऊंची तो इसकी सीट ही है, देखिए। वो तो है। और इसमें सॉकर है एक आगे से, होता है। और डिस्क है। और गाइस इनके टायर बहुत पतले हैं, ये कहीं से भी निकल जाएंगे सिवाय ऑफ रोडिंग के। तो गाइस देखिए यहाँ पे पता नहीं क्या क्या लगा रखा है। और ये गियर लगा रखे हैं शिमानो के नहीं है, वैनम के। तू तो क्या शिमानो के लगा। अबे वैनम के अच्छे हैं ना, मेटल वाले हैं पूरे। गाइस देख सकते हैं गियर, वैनम के लगा रखे हैं। मुझे ये 1000 का पड़ा सेट। 1000 का एक सिंगल। ये वैनम के अच्छे रहते हैं ना, आगे पीछे दोनों चेंज करा दिए मैंने। वैनम वाले मेटल के है ना पूरे, प्लास्टिक का कुछ नहीं इसमें। अच्छा, तो गाइस देख सकते हैं इनके उसमें ये है साइकिल फोल्ड करने का ऑप्शन है। हाँ यार मैं दिखाता हूँ आपको। गाइस मैंने परसों की वीडियो में दिखाया था ना आपको कि साइकिल की मतलब जैसे पार्किंग की प्रॉब्लम है किसी के घर में बंदे की, तो यहाँ से खोला, इसको ऊपर को करा, लात मार, अबे खींच। हाँ अब देखो, तो गाइस देख सकते हैं सब साफ बना के ले जा सकते हैं। अबे तो खूब फोल्ड। अब दिखाता हूँ आपको, साइकिल आधी होने वाली गाइस। पूरा स्टैंड खोल दे, खुल गया, वो खुल गया। साइकिल ये 2 टुकड़ों में बट गई। ऐसे ला सकते हैं साइकिल। अबे तू स्टैंड तो हटा, स्टैंड हटा, अब फोल्ड कर दे पूरा पूरा। तोड़ लो, टूट गई साइकिल। साइकिल के 2 टुकड़े हो गए। ये देखो गाइस, ये साइकिल के मतलब फोल्ड करके इजीली, मतलब अगर आपके पास ऐसी 2 साइकिल हैं तो आप एक साइकिल की पार्किंग स्पेस में 2 साइकिलें ऐसी पार्क कर सकते हैं। ऐसे मोड़ सकते हैं, यहाँ पे जगह कम हो ना। गली में ये देखो। लेकिन एक चीज़ में इसमें बहुत सेफ्टी रखनी पड़ती है। अगर इस पिन पे अगर ज़रा सा भी ज़्यादा लोड पड़ा तो ये पिन जाएगी टूट, और फिर आपकी पूरी साइकिल होगी बर्बाद। इसलिए मैं सजेस्ट करूँगा अगर आप ये साइकिल ले रहे हैं तो इस पर पूरा ध्यान रखें। थोड़ा दबाना, अंदर को दबा, हो गया लॉक। अब लॉक करने के लिए इसको हमेशा अच्छे से जोर से टाइट करके लगाएं ताकि वो ना हो भी रास्ते में सांप बन जाए। रास्ते में सांप जब बनेगा तब बनेगा। बाकी गाइस सबसे इस गाड़ी में जो मुझे कमी लगती है ना, वो इसकी बेयरिंग सिस्टम में लगती है। यहाँ पे इसका क्या है ना, बेयरिंग सिस्टम नहीं है इसमें, है बेयरिंग सिस्टम, सॉरी इसमें बॉल सिस्टम नहीं है, बेयरिंग सिस्टम है। तो क्या होता है, एक भी अगर बेयरिंग इधर से उधर हो गई तो पूरा मशीन का बर्बाद। 550 रुपये ऐसे ही लग जाते हैं एक झटके में। साइकिल बहुत हिल आगे पीछे। सॉकर जाने वाले हैं, हाँ। और नीरज की उसमें बॉल सिस्टम है, तो इसका कभी भी ख़राब नहीं होगा ये चीज़। जैसे ना मेरा हिल जाता है ना बीच बीच में, स्पीड में चला के अगर ये वाला नट नहीं कसूँगा, तेरा बॉल सिस्टम है, तेरा नहीं टूटेगा। ये चीज़ तेरी साइकिल में जो बाकी सही लगी। मतलब इसमें एक सॉकर यहाँ पे लगे, स्प्रिंग लगी है, स्प्रिंग लगी पानी में जाने के लिए। हाँ, ताकि वो पानी अंदर, अबे लॉक का सिस्टम है वो, ताकि लॉक रहे वो सॉकर तेरे, कहीं भाग के बोल ना जाए।
लेकिन ओवरऑल गाइस अगर एक अच्छी सी माउंटेन बाइक ढूंढ रहे हैं तो मैं सजेस्ट करूँगा कि आप यही वाली बाइक्स लें। मोटे हैं, ऑफ रोडिंग तो सही है। और अगर मैं आपको ऑनलाइन की बात बताऊँ, पिछली बार मेरी साइकिल का यही टायर था जब वो रिप्लेस हुआ है। ये था वो? हाँ 700 का था ये वाला, मुझे याद है अच्छे से, 700 का बड़ा। चलिए ख़त्म गंजा। चलिए गाइस अब यहाँ से चलते हैं। नायलॉन, हाँ फिर तो इतना चल गया हो, किस के क्या हालात कर दी, नायलॉन तक को नहीं छोड़ा मैंने। हाँ अब चलते हैं गाइस, यहाँ पे मौसम का भरोसा नहीं है, लेकिन आप सामने एक बार पेड़ देखो यार, कितने बढ़िया बढ़िया पेड़ हैं यार। ये हट रहे, तू साइड हट रहे। ओए फोन गिरेगा। अरे ये देखो, अरे हट रहे। चलो भाई नीरज, मैं तेरी ले जाता हूँ, तू चल अपनी चला, खाली टूटा फूटा रहेगी कुछ नहीं है वो, तू ही चला अभी। भाई उसको हम ले जा भी सकते हैं, कंधे में डाला फोल्ड करके। चल आप चलते हैं। चलिए गाइस अभी आपको यहाँ से बैराज का व्यू दिखाते हैं आगे की तरफ। हाईवे एकदम खाली है बारिश की वजह से, लेकिन लो नज़र लग गई, आ गए जिप्सी वाले अपनी। ये देखो ये तो अलग ही चलते हैं। अंकल जी फ़ोन संभाल के, गिर जाएगा। अरे यहाँ साइकिल चलाने एक अंकल जी भी आ गए, देखो उनका मस्त ये। लेकिन ये अंकल रोज़ आते हैं नीरज भाई, हम तो जब भी देखते हैं अंकल रोज़ ही आएंगे। ब्लॉग करने नहीं आते अंकल, साइकिलिंग करते हैं। ये बात अंकल की सही लगी। ये किसकी मरी गाड़ी, खाई में गिर गई। गाइस आप लोग जैसे देखते हो यहाँ पे लोग आते आते हूटिंग वूटिंग करना सही नहीं रहता यार, पब्लिक प्लेस है सुबह सुबह। ये देखो एक ही गाड़ी पे इतने सारे बंदर नमूने सब चढ़ के आ जाएंगे। अब देखो यार यहाँ का एक बार सुबह सुबह यार, वाह। उस साइड तो बिल्कुल कुछ ज़्यादा ही मौसम ख़राब हो रहा है यार, बारिश हो रही है। उस साइड उजाला हो रहा है थोड़ा थोड़ा, और इस साइड मौसम तो धुंधला है, और इस साइड बड़े ज़ोर से काला हो रहा है। तीनों साइड का मौसम बन रहा है, बीच में रामनगर फंस गया। चलो देखो गाइस, मैंगो शेक में हमें क्या दिखा, मैंगो शेक कुत्ता बेच रहा है या कुत्ता है। अबे कोसी बैराज पहुँचे, यहाँ भी बारिश। नीरज भाई पूरा परेशान, बारिश में देखो इनका हो रहा है बुरा हाल। देखते हैं गाइस, अगर थोड़ी देर में बारिश रुक जाती है तो हम लोग चलेंगे, फिर वरना बारिश में भीग तो ही जाएंगे। ये ले आगे इसी की कमी होती थी बस। इसके कपड़े देखो यार पूरे गीले हो गए हैं। तो अभी देखते हैं, थोड़ा वेट करते हैं, अगर बारिश रुकती है तो हम लोग चले जाएंगे, वो लोग यहीं बैठे रहते हैं। तब तक के लिए थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग। चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। गुड।